क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा भी ट्रक है जिसमें एक ट्रेन के इंजन के बराबर पावर है। ये ट्रक ट्रेन के इंजन से 2 गुना महंगा और 5 गुना ज्यादा बड़ा है। इसकी कीमत सुनकर आप भी हैरान रह जाओगे। चलिए जानते हैं। बेलाज 75710 आज तक का दुनिया का सबसे बड़ा ट्रक है। इस ट्रक का वजन लगभग 810 टन है और तो और इस ट्रक में 4600 हॉर्स पावर की शक्ति है। ये ट्रक बेलारूस की बिलास कंपनी द्वारा बनाया गया है। इस ट्रक की हाइट इतनी है कि इसकी ड्राइविंग सीट तक पहुँचने के लिए आपको सीढ़ियों पर चढ़कर जाना पड़ेगा। इस ट्रक के टायर भी इतने बड़े हैं कि इसके सामने नॉर्मल ट्रक भी छोटा पड़ जाएगा। ये ट्रक 1 किलोमीटर चलने में 13 लीटर डीजल पी जाता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस ट्रक की कीमत लगभग 49 करोड़ रुपए है। वीडियो पसंद आई सब्सक्राइब करें।